सिंपोली आज पूरे 10 किलोमीटर चलेंगे। ना जेठ जी, मेरे बस का ना इतना चलना। मैं तो बस ऐसे ही आ जाऊँ यहाँ जिम में टाइम पास करना। पहले बहुत शौक था मुझे फिट रहने का, सोचा था एक्ट्रेस बनूंगी। हमारे तो बाप ने कुछ ना करने दिया, जरा सा बाहर को निकले थे, गुड़िया सर पर दुपट्टा रख ले, उस दुपट्टे में आग ना लगी कभी। फिर ये पति देव ऐसे मिल गए, इन्हें कुछ तमीज ना। जेठ जी, इनके पूरे परिवार में बस तुम ही समझदार हो। हाँ मैं तो समझदार हुई हूँ। हाँ तो तभी तो कह रही, ये सब मोह माया छोड़ कर पूजा पाठ कर लो, अब समय आ गया। हाँ सोच तो रहा हूँ मैं भी। सोचना जेठ जी, कर लो ये सब मोह माया। अपनी प्रॉपर्टी सारी मेरे नाम कर दियो। ना ना, प्रॉपर्टी नाम ना करने का मैं किसी के। हाँ तो छाती पे लेकर मर जाइयो सब। मैं तो तुम्हें समझदारी वाली बात बता रही। मेरा हो गया, मैं तो जा रही। बताओ कितनी तेज लुगाई, मिट्टी मिट्टी बातों में फंसा रही।